রিল্যাক্স, লম্বা শ্বাস নিয়ে ছাড়বেন, একদম बढ़िया। This was good. हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू टुडेज वीडियो। आज हमारे साथ एक पेशेंट है, उनका प्रॉब्लम है पेट का, तो वो बताएंगे हमारा पेट का क्या प्रॉब्लम दिक्कत उनको महसूस हो रहा है। আপনার কি অসুবিধা হচ্ছে পেটের মধ্যে? পেটের মধ্যে গ্যাস রয়েছে, গ্যাসের সমস্যাটা রয়েছে, অম্বল রয়েছে, আর রয়েছে আপনার চোরা ডেপুর তো হচ্ছে, কন্টিনিউ হচ্ছে ওটা। আচ্ছা। আর তার সাথে রয়েছে আপনার কোষ্ঠকাঠিন্যের প্রবলেম তো রয়েছে। আচ্ছা আচ্ছা, কতদিন ধরে এটা হচ্ছে? এটা প্রায় 2-3 বছর ধরে মোটামুটি ভুগছি আমি। আচ্ছা আচ্ছা, তার জন্য কি কি ট্রিটমেন্ট করিয়েছেন আপনি? ট্রিটমেন্ট অনেকগুলো গ্যাস্ট্রোলজিস্ট দেখানো হয়েছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, তো কন্টিনিউ ওষুধ খেয়েই যাচ্ছি। আচ্ছা, তেমন কিছু মানে रिलीफ पाচ্ছি। अच्छा अच्छा, तो ये हमारे पेशेंट जो बता रहे हैं उनका 2-3 साल से पेट का गड़बड़ चल रहा है, कॉन्स्टिपेशन है, एसिडिटी है, गैस का प्रॉब्लम है और उनका बेल्चिंग होता है, यानी डकार आता है बहुत सारा। तो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट बहुत दिखाए, उनका दवा भी चल रहा है, बट उतना कुछ असर नहीं मिल रहा है। तो इसीलिए हमारे पास आए हैं, तो हम देखते हैं इनका कुछ इलाज हम कर पाते या नहीं। और अगर आपको भी ये सब प्रॉब्लम का कुछ सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है तो बेझिझक हमको फ़ोन कर सकते हैं, फ़ोन नंबर्स मिल जाएगा, और या लास्ट में भी आप देखते रहिए और हमको जल्दी से फ़ोन करके आ जाइए। प्लीज़ रिमेंबर, हमारा 2 ही नंबर है और उसके सिवा कोई नंबर्स आप फ़ोन मत कीजिए, क्योंकि फेक नंबर्स कुछ आ रहा है, हमको सुनने को आया है सोशल मीडिया में। प्लीज़ डू नॉट फॉल इनटू द ट्रैप। और हमारा फ़ोन लाइन्स खुला है मंडे टू सैटरडे 10 AM से 7 PM तक। ऑलराइट, आप देखते रहिए। डायफ्राम का रिलीज कर रहे हैं, क्योंकि डायफ्राम के अंदर में फ्रेनिक नर्व करके एक नर्व जाता है, तो दैट काइंड ऑफ पुल्स द डायफ्राम अप और खींच लेता है पूरा पेट को, इसीलिए कभी कभार गड़बड़ हो जाता है। तो हम डायफ्राम को थोड़ा सा रिलीज कर लेते हैं। एब्डोमिनल रिलीज, रिलैक्स, लंबा सांस निये छाड़बेन, एकदम बढ़िया। अभी लिवर लिफ्ट करेंगे, लंबा सांस निये छाड़बेन और धीरे धीरे हमारा प्रेशर बढ़ेगा। उंगली अंदर जा रहा है, पूरा लिवर को हम पकड़ लिए और उसको धीरे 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 थोरैक्स यानी लंग्स के तरफ हम पुश कर रहे हैं उसको। कभी कभार लिवर नीचे आ जाता है और सब जो इंटेस्टाइन्स है उसको प्रेशर डाल देता है, और इसीलिए कभी कभार गड़बड़ हो जाता है पेट। तो अभी हम उसको रिलीज करने का कोशिश कर रहे हैं, ताकि वो लिवर जहां पे पोजीशन था उधर चला जाए। प्यूबिक सिम्फिसिस रिलीज, वहां पे बहुत सारा सॉफ्ट टिश्यूज अटैच होता है रिम ऑफ द प्यूबिस में, सो वी आर ट्राइंग टू स्ट्रेच दो सॉफ्ट टिश्यूज आउट। आपको दिखने में आएगा वो धीरे धीरे वापस चला जाएगा, देखिए, क्योंकि हम पुश करके रखे थे, अभी छोड़ दिए और वो वापस आ गया। सेक्रल प्लेक्सस जो नर्व्स आता है वो नर्व्स को रिलीज करने के लिए हल्का सा हुआ है, थोड़ा सा हुआ है at L5S1 junction. I'll take it. Same thing on the other side. Oh, this was good. Thoracic mobility improvement. Relax. Oh, one shot. Improving D12L1 mobility. পা দিয়ে ভালো করে ধরে। Okay. On the other side. एकदम ठीक আছে, ভালো করে ধরে। D12L1 से जो भी नर्व्स आती है स्टमक और लिवर में, दैट गेट्स रिलीज्ड। परफेक्ट, ऑलराइट। अम्बिलिकल प्रेशर रिलीज। अम्बिलिकस जो होता है पेट का, जो सब एक डिम्पल जो होता है उसमें हम थोड़ा सा प्रेशर डालेंगे, क्योंकि वो बहुत खींचता है सॉफ्ट टिश्यूज, ओमेंटम, इंटेस्टाइन्स वगैरह वगैरह, फैशा से कनेक्टेड है बोल के। सो हम वही इसी को धीरे धीरे रिलीज करने का कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, ये अम्बिलिकस है,
उसके ऊपर हम आके धीरे धीरे दबाने का कोशिश कर रहे हैं। At different angles. Inguinal ligament release. So we are at the end of the treatment. अभी तो हमको पता नहीं चलेगा, तो उनको हम 1 हफ्ता या 10 दिन बाद बुलाएंगे और पूछेंगे उनका स्टेटस क्या है, जो प्रॉब्लम लेके आए थे, गैस हो या एसिडिटी हो या कॉन्स्टिपेशन हो, जो भी उनका प्रॉब्लम था पेट का, तो हम उनको 1 हफ्ता 10 दिन बाद बुला के एक बार पूछ लेंगे और उस टाइम तक हम एक एक्सरसाइज प्रोटोकॉल दे देंगे, वो एक्सरसाइज करते रहेंगे और फिर हमारे पास आके फीडबैक देंगे। Until next time, thank you so much for loving us. Please do like our channel. Please do subscribe and follow. And until next time, take care. Namaste. Bye.